গোয়ায় আইএনএস বিক্রান্ত পরিদর্শন করলেন প্রতিরক্ষামন্ত্রী রাজনাথ সিং স্বদেশী প্রযুক্তিতে নির্মিত এই বিমানবাহী রণতরীটি অপারেশন সিঁদুরে গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা রেখেছে পাকিস্তানের ভারতের আক্রমণের চেষ্টার মধ্যেই করাচি বন্দরে খুব কাছাকাছি আগ্রাসী অবস্থান নিয়েছিল আইএনএস বিক্রান্ত এর ফলে ভারতে বড় সড়ো হামলার পরিকল্পনা ছাড়তে হয় পাকিস্তানকে এদিন প্রতিরক্ষামন্ত্রী বলেন দেশের প্রতিরক্ষায় নতুন মাত্রা যোগ করেছে আইএনএস বিক্রান্ত साथियों आज हम एक ऐसे युग में हैं जहां युद्ध सिर्फ गोलियों और बमों से नहीं लड़े जाते बल्कि साइबर स्पेस डाटा डोमिनेंस और स्ट्रेटेजिक डेटरेंस से भी लड़े जाते हैं और मैं यह गर्व के साथ कह सकता हूं कि हमारी नेवी इन सभी क्षेत्रों में मजबूती के साथ अपने कदम आगे बढ़ा रही है साथियों इंडियन नेवी आज सिर्फ हिंद महासागर की प्रहरी नहीं है बल्कि एक रणनीतिक ताकत बन चुकी है स्ट्रैटेजिक पावर बन चुकी है जो इंडियन ओशन रीजन में भारत की उपस्थिति को सशक्त बनाती है और सत्य को यह चेतावनी देती है भारत अब केवल रीजनल पावर नहीं है भारत अब केवल क्षेत्रीय शक्ति नहीं है बल्कि वैश्विक शक्ति बनने की दिशा में तेजी के साथ भारत अग्रसर हो रहा है हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में